हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल टेक फॉर ऑल। तो गाइस, अगर आप पबजी लवर हो तो आपको इस वीडियो में बहुत ही ज़्यादा स्वागत है, क्योंकि पबजी लवर वालों की वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग हो गई है। क्योंकि जो आप ये वॉलपेपर तो देख रहे हो ना, एक एप्लीकेशन के थ्रू लगाया गया, जहाँ पर आप सिर्फ वॉलपेपर ही नहीं, आप ऑल रिंगटोन्स, हर एक चीज़ आप लगा सकते हो। रिंगटोन में लगा लो, वॉलपेपर में लगा लो। आपका जब कोई कॉल करेगा तो आपको बहुत ही अच्छी रिंगटोन मिलेगी। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं बिना किसी पीछे के, मतलब बिना बात। तो गाइस, अभी तक आपने हमारी वीडियो को लाइक नहीं किया तो एक लाइक कर दीजिए, और चैनल पर नया आए हो तो एक सब्सक्राइब कर देना, और घंटी के बेल नोटिफिकेशन को ऑन करना जरा भी ना भूलें। गाइस, हम जिस एप्लीकेशन की बात करने वाले हैं वो एप्लीकेशन आपको प्ले स्टोर में ही मिल जाएगा। आप यहाँ पे आइए और यहाँ पे आप प्ले स्टोर में सर्च मारिएगा गन साउंड रिंगटोन्स। इसे सर्च मारने के बाद आपको ये 4th नंबर पे मिल जाएगा। आप इसे डाउनलोड कर लीजिएगा। आप इसको रेटिंग देख सकते हैं, 4.1 की रेटिंग है, 1 मिलियन प्लस डाउनलोड्स है इसके। तो सोच होता आप कितनी अच्छी एप्लीकेशन है। तो फटाफट हम चलते हैं एप्लीकेशन के अंदर। तो आइए मैं आपको दिखाता हूँ एप्लीकेशन का इंटरफेस कैसा है। तो आपको स्टार्ट करते हैं। एप्लीकेशन इंटरफेस कुछ ऐसा है। आपको यहाँ से बहुत सारे रिंगटोन्स मिल जाएंगे। आप यहाँ से किसी को, अब मैं प्ले करके दिखाता हूँ एक बार। देखिए, बहुत अलग अलग तरीके से है। अभी यानी कि यहाँ पे आपको गन साउंड, बहुत ही, आप अगर पबजी लवर हो ना तो भाई साहब आपके लिए बहुत ही अच्छे अच्छे यहाँ पे गन साउंड मिल जाएंगे। मैं आपको और प्ले करता हूँ, देख सकते हैं बहुत अच्छे अच्छे हैं यहाँ पे। तो यहाँ पे मैं एक को लगा के दिखाता हूँ। ये देखिएगा, इसको पहले हम यहाँ पे प्ले करते हैं। देखिए ऐसा है कुछ। और यहाँ तो सबसे बड़ी बात यह है कि हम ऐसे जो वॉलपेपर जो आएगा, हम उसे वॉलपेपर को अपनी होम स्क्रीन पे भी सेट कर सकते हो। तो ये काफ़ी अच्छी बात है। और हम यहाँ से हम आके आपको देख सकते हो रिंगटोन, नोटिफिकेशन, अलार्म, कॉन्टेक्ट, आपको जिसमें भी लगाना है आप उसमें लगा सकते हो। इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। यहाँ पर आपको रिंगटोन में लगा के दिखाता हूँ। ये नोटिफिकेशन में लग गया और ये रिंगटोन में भी लगा देता हूँ। ये देखिए सेट हो गया है। ठीक है गाइस, मैं आपको इसको एक बार चेक करके दिखा देता हूँ। ये देखिए सामने आपका भी एक कॉल आएगा और वहाँ पे आप रिंगटोन सुन लीजिएगा। 1 मिलियन प्लस डाउनलोड्स है। तो गाइस, बस आज के लिए इतना ही। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में जो काफ़ी ज़्यादा अच्छी होने वाली। तो प्लीज़ हमारे चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग।